मेरे साथियों, मैंने आपको बताया था कि मेरे पास ब्लूबेरीज भी लग चुकी हुई हैं और सून मैं इन तमाम चीज़ों को, इन तमाम फ्रूट्स को इंजॉय करूँगी। और मैं आपको आज दिखाना चाहती हूँ आज मुझे क्या मिला। ठीक है, और इसके साथ ही मैंने आपको दिखाई थी मेरी स्ट्रॉबेरीज़, ये भी सारी भर चुकी हुई हैं। और मुझे मिला पहला फ्रूट, 3 स्ट्रॉबेरीज़ और एक रेड रसबेरी। वाओ, इसको कहते हैं कि जिस वक्त आप मेहनत करें तो फल ज़रूर मिलता है। मेरे साथ रहिए और ऐसी ही छोटी छोटी खुशियाँ शेयर कीजिए जो हमारा दिन बना देती हैं।